तो वेलकम टू माय चैनल गाइस आयु 173। तो आज हमारे पास NS 125 है और मेरी पल्सर N160 है। तो आज हम इनका साउंड चेक करने वाले हैं एग्जॉस्ट का। तो आपको जो जिसका भी साउंड ज़्यादा अच्छा लगे तो आप लाइक एंड कमेंट जरूर करना। तो आप स्टार्ट करते हैं वीडियो को और साउंड चेक करते हैं। तो पहले हम चेक करते हैं NS का साउंड। सुमित भाई स्टार्ट करें। तो अब N160 का आप एग्जॉस्ट साउंड देख सकते हैं। साथ साउंड चेक करने जा रहे हैं। आप बताना कितनी लाउड लगी आपको। तो देखिए सुनिए। तो गाइज़ आपको जिसको भी साउंड पसंद आए आप कमेंट करना। और अगर आपको इन दोनों बाइक के बारे में और कुछ भी जानना हो तो वो भी कमेंट करना। मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूँगा। और आपको जो बाइक लेने का मन है, आप उसका रिव्यू लेना चाहते हो मुझसे तो वो भी बताना। मैं आपको बता दूंगा लेनी चाहिए या नहीं कोई सी भी बाइक दोनों में से। तो गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग।